अच्छा, तुमने कभी सोचा है कि हमारी हड्डियों से कभी कभी चटकने की आवाज़ क्यों आती है? उंगलियों में ये पटाखे क्यों फूटते रहते हैं? चलो मैं बताता हूँ। देखो, हमारी हड्डियों के ये जो जॉइंट होते हैं, इन जॉइंट्स में एक गाढ़ा लिक्विड भरा हुआ होता है और ये लिक्विड हमारी हड्डियों के मूवमेंट को स्मूथ और फ्लेक्सिबल बनाने के लिए होता है और इसके साथ साथ ये हड्डियों को आपस में टकराने से भी बचाता है। लेकिन जब हम कोई फिजिकल एक्टिविटी करते हैं या अपनी हड्डियों को खींचते हैं तो ये लिक्विड भी खींचता है और इस लिक्विड के खींचने की वजह से इसमें एयर बबल्स बन जाते हैं। जब ये बबल फूटते हैं तब ये आवाज़ आती है चटर पटर।